हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। दिस इज़ सोनाली ठाकुर। आई नो आप सब मुझे जानते हो। ये वही यूट्यूब चैनल है जो मैंने 5-6 महीने पहले स्टार्ट किया था, बट अनफॉर्चुनेटली सारी वीडियोस डिलीट कर दी। इसका रीज़न मेरे लिए बहुत बड़ा है, बट आई कैंट एक्सप्लेन इट राइट नाउ। 2025 इज़ वन ऑफ द वर्स्ट ईयर फॉर मी। तो अब मैंने 2026 में सोचा क्यों ना शुरू से शुरू करते हैं। इसमें बुराई क्या है? वैसे आजकल तो सारे ही ब्लॉगर बने हुए हैं, तो मैं भी ब्लॉगर बन जाती हूँ। अभी मुझे हंसी पता नहीं क्यों आ रही है। ओके, तो अभी मैं ड्यूटी जा रही हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट शॉर्ट मिनी ब्लॉग में, जो कि मैं नेक्स्ट ईयर अपलोड करूँगी, बिकॉज I am too much busy person. I hope you all understand. I am a hotelier. Okay, see you. Bye bye. Thanks for watching.